श्री गणेशाय नमः। आज मैं आपको भगवान श्री महादेव जी का बटुक भैरव का रूप का वर्णन करूँ। कैसे बने वो बटुक भैरव। धूमर लोचन वध के बाद मातेश्वरी माँ जगदम्बे ने ये सोचा कि मैंने धूमर लोचन का वध कर दिया, और उसके पश्चात माँ ने अपनी समस्त शक्तियों का आह्वान किया, जैसे ब्रह्मानी, रुद्रानी, वाराही, नारसिंगी, नारायणी, गायत्री, सावित्री, ऐसी तमाम शक्तियों का माँ ने आह्वान किया। क्योंकि माँ को ये पता था कि अब राक्षस जो हैं वो बहुत ही ज़्यादा इकट्ठे होकर हमला करेंगे। सभी शक्तियाँ माँ के पास आई। जैसे उनका रूप नारायण का था ऐसे ही नारायणी, जैसे भगवान शिव का रूप था ऐसे ही शिवानी, ब्रह्मा का रूप जैसे था ऐसे ही ब्रह्मानी, अर्थात ऐसी शक्तियाँ आ गई माँ के पास। तो माँ ने कहा कि हे शक्तियों, अब आप हम राक्षसों के साथ हमारा अत्यंत भयंकर युद्ध होने जा रहा है। आर पार की लड़ाई है, इसलिए अब कोई भी किसी तरह की भी कमजोरी मत दिखाना। जो ही माता ने ये कहा, भगवान शिव वहाँ पर प्रकट हुए और माँ ने भगवान शिव से कहा कि आप मेरे दूत बनकर जाइए और उन गर्वीले दानवों को जाकर कहिए कि यदि तुम युद्ध करना चाहते हो तो मैदान में आ जाओ। भगवान मुस्कुराए और जाकर संदेशा दे दिया शुम्भ को। तब भयानक और घोर युद्ध होने लगा। राक्षसों के पास ऐसी मायावी शक्तियाँ थीं। वो आई तो थी महादेव जी से ही, लेकिन उनकी मायावी रूप, मायावी शक्ति बहुत ही भयानक थी उनके पास। चारों तरफ से उन्होंने आकर माँ को घेर लिया, भगवती माँ को, और सभी शक्तियों की उन राक्षसों के साथ भयंकर युद्ध होने लगा। तब आकाश में देवता वो युद्ध देख रहे थे। मार्कंडेय ऋषि जी ने ऐसा वर्णन किया। भगवान वाराही, नारसिंगी, रुद्रानी, शिवानी सभी शक्तियाँ राक्षसों का अंत कर रही थी, लेकिन अंत करते करते राक्षस समाप्त नहीं होते जा रहे थे। आखिर में माँ भगवती ने चंडिका से कहा कि हे चंडिके, तुम अपना रूप उग्र दिखाओ और अपना शरीर और बढ़ाओ। सहस्र मुख, सहस्र नेत्र, सहस्र बाहु, सहस्र शीश, सहस्र रूपों में परिवर्तित हो जाओ। तब वो भगवती माँ चंडिका पृथ्वी से लेकर पाताल तक भयंकर रूप में प्रकट हुई और राक्षसों का वध करने लगे। राक्षस भी बहुत ही बलवान भाव से माँ के ऊपर अस्त्रों शस्त्रों का प्रहार करने लगे। तब राक्षसों का अंत होते देखकर उसके पीछे रक्तबीज नाम का एक दैत्य था। वो बहुत ही बलवान था, बहुत ही बहादुर था और बहुत ही मायावी शक्तियाँ उनके पास थी। उसने भी अपना शरीर पृथ्वी से लेकर पाताल तक बढ़ा लिया था, लेकिन उसको जो ऐसा वरदान था कि उसका जो भी एक कण रक्त का पृथ्वी पर गिरता, वहाँ पर हजारों राक्षस पैदा हो जाते हैं। ये देखकर माँ थोड़ा सा विस्मय हुआ माँ को, लेकिन तब माँ ने महाकाली से कहा कि हे महाकाली, तुम अपना रूप और भी बढ़ाओ और इन रक्त बिंदुओं को और साथ में राक्षसों को जो पैदा होते हैं रक्त के साथ ही चट कर जाओ। तब ऐसा ही माँ ने किया और उन राक्षसों का वध कर दिया और रक्त उसका सूखने लगा। तब सभी शक्तियों ने, मातृशक्तियों ने उन पर हमला किया और वो मारा गया। लेकिन माँ का क्रोध शांत नहीं हो रहा था, वो आगे बढ़ रही थी। जैसे घास काटते हैं ऐसे महाकाली माँ अत्यंत रौद्र रूप से भयानक संहार कर रही थी। राक्षस तो भाग गए पाताल में,
लेकिन माँ का क्रोध शांत नहीं हुआ। तब ब्रह्मा विष्णु महेश सभी ने माँ की स्तुति की, लेकिन माँ का क्रोध शांत नहीं हुआ। अब माँ आगे बढ़ती ही जा रही थी। भगवान भोलेनाथ ने अपनी माया फैलाई, कहने लगे ब्रह्मा विष्णु महेश, आप भगवान सर्वज्ञ सक्षम समर्थ हैं, आप इनको रोकिए, आप ही रोक सकते हैं। भगवान जाकर महाकाली के आगे, जहाँ पर महाकाली जा रही थी, माँ आगे जाकर लेट गए, लेकिन माँ का स्पर्श हुआ शरीर से। तब माँ ने देखा, लेकिन माँ जब देखा तो अचानक माँ की जीभ जो थी, जीभा थी, वो बाहर आ गई शर्म से, लेकिन फिर भी क्रोध नहीं शांत हुआ। कुछ देर पश्चात फिर माँ आगे बढ़ी। तो भगवान ने, महादेव ने सोचा कि हम क्या किया जाए। लीला तो उनकी ही थी महादेव की, लेकिन आगे जाकर भगवान महादेव ने जंगल का एक आकार बना दिया, चारों तरफ जंगल ही जंगल। वहाँ पर एक बालक रो रहा था, इतना खूबसूरत बालक था, माँ सरस्वती उनकी खूबसूरता की वर्णन नहीं कर सकती थी। और जटाएं बिखरी हुई, 3-4 वर्ष का बालक था, नैन तीखे, नाक तीखा, आंखें मोटी, कान लंबे, त्रिपुंड धारण किए हुए माँ माँ कह रहा था। जब माँ वहाँ से गुजर रही थी, उसी रास्ते पर जा रही थी, वहाँ पर वो बालक खड़ा था। तब उसने, माँ ने देखा, माँ की जो ममता थी वो पिघल गई। माँ का जो ममता थी वो माँ के ध्यान में आ गई और माँ का क्रोध शांत हो गया। और तभी वो भगवान महादेव ने बटक रूप धारण किया। तब माँ ने उस बालक को अपनी गोदी में ले लिया। ऐसे भगवान बटुक भैरव का प्राकट्य हुआ।